जय गौ माता दोस्तों। गिर गाय और साहिवाल गाय में क्या अंतर होता है। गिर गाय का सिर बड़ा, साहिवाल का छोटा होता है। तसले को उल्टा कर दिया जाए तो गिर गायों का सिर वैसा ही दिखाई देता है। साहिवाल का सिर दूसरी नस्लों जैसे हरियाणा, थारपारकर, राठी, गंगात्री, रेड सिंधी आदि नस्लों जैसा होता है। सिर्फ गिर गाय ही ऐसी नस्ल है जिसका सिर दूसरी किसी भी नस्ल से नहीं मिलता। साहिवाल का मुख छोटा होता है।